आता है और हवा है, हाइट ज़्यादा है ना इसलिए। लो जी, रोवेस एरिया में रेत के तूफान। इस वक्त रोवेस एरिया में बहुत तेज़ हवा चल रहा है, साथ में रेत भी उड़ रहा है बहुत ज़्यादा। गाड़ी को बहुत मुश्किल से कंट्रोल करना पड़ता है। कभी भी हवा चले या रेत हो, उसी टाइम ज़्यादा एहतियात करना है। गाड़ी को क्रॉस करते वक्त गाड़ी एक साइड पे खींचता है, एकदम से झटका मिलता है, उसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है। ये है दिलबर, सुबह से 500 किलोमीटर गाड़ी चलाया, एंजॉय करके जाता है, एंजॉय करके आता है। इस तरह के तूफान में गाड़ी को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत तेज़ हवा और रेत चल रहा है।